दोस्तों, पाएंगे टेक चैनल में आपका स्वागत है। आज हमारा टाइपिंग का 8वां दिन है। 8वें दिन हम टाइप क्या करेंगे? पहले दिन हम टाइप किए थे क्या इस प्रकार, और उंगली रख के ASDFGF स्पेस, फिर जैसे सेमीकोलन LKJHJ, तो होम रो से हम टाइप किए थे। दूसरे दिन इसी पर से हम क्या लिखे थे? अक्षर मिला मिला के लिखे थे इसी की पर से, होम रो से। और थर्ड डे क्या हमारा हुआ था? अपर रो से हुआ था। अपर रो से हम टाइप कर रहे थे QWERTPOIUY। उसके बाद दोनों की पर से, होम रो और अपर रो दोनों पर से हम अक्षर मिला के लिखे थे। उसके बाद दोनों पर से अक्षर, 5वें दिन क्या टाइप हुआ था? 5वें दिन हमारा ये टाइप हुआ था ZXCV, और इधर से .MNB, ZXCV और .MNB, इधर से हमारा 3 उंगलियां थी और ये इस तरह। उसके बाद 6 डे क्या हुआ था हमारा? होम रो पे उंगली रखकर और तीनों कीपर से हम मिलावट लिखे थे। तीनों कीपर से, होम रो, अपर रो और बॉटम रो, तीनों की से मिलावट लिखे थे। उसके बाद 7 डे क्या हुआ था? 7 डे से हम टाइप किए थे एक सेंटेंस जिसमें हमारा था द क्विक ब्राउन फॉक्स जम्प्स अपॉन राइट ओवर ए लेजी डॉग, जिस पर हम होम रफ पर फिंगर रखकर और टाइप किए थे द क्विक ब्राउन फॉक्स जम्प्स अपॉन राइट ओवर ए लेजी डॉग। आज हम इस की को टाइप करेंगे जिस पर अल्फ़ाबेट एंड न्यूमेरिक की दोनों की है, इस वाले की पर से। तो इस पर से कैसे टाइप होता है? देखिए, फिंगर इस पर भी हम इस प्रकार रखेंगे, ऐसे रखे हैं। 1 पर आपका लिटिल फिंगर, फिर 2, 3, 4, 5 ऐसे, और इधर से हम क्या लेंगे? 0, 9, 8, 7, तो ऐसे करके 1, 2, 3, 4, 5 स्पेस देंगे। फिर इधर से 0, 9, 8, 7, 6 स्पेस दे देंगे। फिर इधर से 1, 2, 3, 4, 5 स्पेस, और फिर इधर से 0, 9, 8, 7, 6 स्पेस। तो अब हम उंगली किस पे रख के करना है? हमें इस वर्ड को, हमें होम रो पे फिंगर को रखना है। ऐसे होम रो पे फिंगर को रखेंगे और स्पेस की पे उंगली, इसको अंगूठे को रखेंगे। अब अगर हमें 1 लिखना है तो 1 स्पेस, 2 स्पेस, 3 स्पेस, 4 स्पेस, और 5 भी इसी फिंगर से, 5 स्पेस हो गया। अब इधर से हम लिखेंगे इससे 9, 0 लिखेंगे लिटिल फिंगर से, स्पेस, फिर 9 स्पेस, 8 स्पेस, फिर 7 स्पेस, फिर 6 भी इसी से लिखेंगे, स्पेस। ये हुआ हमारा। तो कैसे हम किए हैं? फिंगर कहाँ रखे थे हम? फिंगर हम रखे थे होम रो पे, और हम टाइप कर रहे थे 1 स्पेस, 2 स्पेस, 3 स्पेस, 4 स्पेस, 5 स्पेस, इस तरह हो गया। अब फिर इधर से 0 स्पेस, 9 स्पेस, फिर 8 स्पेस, 7 स्पेस, फिर 6। तो इस तरह हमारा होम रो पे फिंगर रख के और इस की को टाइप किया है, अल्फ़ाबेट एंड न्यूमेरिक। अब देखिए, इस की पर 2-2 वर्ड हैं, यहाँ पर 2-2 आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर ये क्या है? इस पर है 1 और एक्सक्लेमेशन मार्क्स, 2 @ 3 हैश। तो देखिए, नीचे वाला तो हम नॉर्मली लाए, लेकिन अगर ऊपर वाले को आपको लाना है तो इसके लिए हम क्या करेंगे? तो इसके लिए हम फिंगर ऐसे रखेंगे और शिफ्ट के साथ, जैसे हम इधर का शिफ्ट अगर दबा रहे हैं तो इसको हम 1 स्पेस, 2 स्पेस, 3 स्पेस, 4 स्पेस, 5 स्पेस, शिफ्ट दबाकर इधर से। अब फिर हमको इस फिंगर से करना है, तो फिर इधर वाला शिफ्ट दबाएंगे और फिर 0 स्पेस, 9 स्पेस, ये एस्ट्रिक स्पेस, फिर एंड स्पेस, फिर कैरेट स्पेस, हो गया। तो ऐसे करके इधर हम जब शिफ्ट दबाएंगे तो इस वाले हैंड को यूज करेंगे, लेकिन अगर हम शिफ्ट इधर का दबा रहे हैं तो इस हैंड को यूज करेंगे। होम रो पे फिंगर रहेगा आपका, होम रो पे रहेगा, और स्पेस देखिए हम ऐसे रखे हैं और स्पेस दबाए हैं, फिर 2 स्पेस, 3 स्पेस, 4 स्पेस, फिर 5 स्पेस,
शिफ्ट दबा के रखे थे। उसके बाद इधर से करेंगे तो सेम वही प्रोसेस, इस शिफ्ट दबा लेंगे, 0 स्पेस 9 स्पेस 8 स्पेस 7 स्पेस 6 स्पेस, हो गया। तो इस तरह हमारा इस न्यूमेरिक कीपैड सर हम न्यूमेरिक कीपैड जो हमारा है इस पर से हम दोनों अक्षर टाइप किए हैं। फिंगर हमारा कहाँ था, होम रो पे था। होम रो से हम जाकर और टाइप करके आ जा रहे थे। तो इस तरह हम न्यूमेरिक कीपैड से टाइप किए। तो आपको अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, और चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करिएगा कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हमारे चैनल पाइनी टेक से जुड़ सके। धन्यवाद।